ये दोस्तों NS 160 सीसी है। रीजन का है, देखो ये सेल्फ मारने पर फटफट की आवाज़ आ रही दोस्तों। ये सर्विस वालों ने और आवाज़ आने का दोस्तों कारण ये है कि इसका इंजेक्टर देखो दोस्तों बाहर निकल रहा है सारा। देखो ये खांचा दोस्तों इसका यहाँ से फिटिंग होगा, यहाँ से यहाँ, देखो यहाँ से ऐसा फिटिंग होगा दोस्तों इसमें। अब मैं फिटिंग करके फिर आपको दिखाता हूँ, देखो कैसा होता है फिटिंग दोस्तों। देखो NS 160 सीसी है दोस्तों। देखो दोस्तों NS 160 सीसी दोस्तों हमने लगा दिया है इंजेक्टर। ये देखो दोस्तों खंचा यहाँ से में फिटिंग होता है दोस्तों। ये फिट होएगा बिल्कुल। देखो दोस्तों ये बिल्कुल यहाँ इसमें सेटिंग में आता है दोस्तों। ये आएगा बिल्कुल। अब हम सेल्फ मरवाते हैं, आवाज़ दिखाते हैं दोस्तों आपको। देखो अभी बाइक स्टार्ट, देखो दोस्तों अब मार बच्चे की तरह। देखो दोस्तों ये रीजन ये था, ये यहाँ से बाहर सेल्फ ले होते हैं तो दोस्तों यहाँ से बाहर को निकल गया होता है, यहाँ को हवा निकल थी दोस्तों, मतलब प्रेशर कटा था दोस्तों। उससे इसकी स्लो प्रॉब्लम आ रही थी दोस्तों। देखो अब बिल्कुल एक्यूरेट हो चुकी है हमारी बाइक दोस्तों। देखो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना दोस्तों।